दोस्तों आज अपने पास ये एक बेल्टेक कंपनी की टीवी आई है, काफ़ी पुरानी मॉडल है। और इसमें समस्या ये है कि इसमें बस साउंड नहीं आ रहा है, बाकी पिक्चर तो आ ही रहा है, आप देख ही रहे हैं। तो यहाँ से हमने लीड वगैरह से इसका लगा लिया है। तो अभी इसकी ओपनिंग चल रही है पीछे से, ये देख सकते हैं आप सब। तो चेक करते हैं कि स्पीकर ख़राब है, आईसी ख़राब है, क्या दिक्कत है या सप्लाई की समस्या है। तो ओपन करने के बाद ही मालूम होगा इसमें क्या समस्या है। ओके, तो यहाँ पर अपनी टीवी जो है ओपन हो चुकी है बैक साइड से। तो अभी इसका जो नीचे का फ्रेम लगा है इसको ओपन किया जा रहा है, क्योंकि उसको निकालने के बाद ही मालूम होगा कि कहाँ से समस्या है। ठीक है, तो हम चेक कर पाएंगे इसको। ठीक है, अभी ओपन हो रहा है यहाँ पर। तो ये वाला स्पीकर का वायर से हम पहले चेक कर लेंगे, डायरेक्ट स्पीकर में टच करा के देखेंगे कि स्पीकर में समस्या है कि कहीं और समस्या है। ठीक है, अभी चेक किया जा रहा है इसको। तो सबसे पहले तो पावर लगाते हैं इसका। ठीक है, इसका एवी कर दिया जाए यहाँ से। पहले तो ऑन करते हैं इसको। ठीक है, ऑन हो गई है। एवी करते हैं इसको। ये देखिए, खोलते ही ऑडियो भी आ गया। देखिए, खोलते ही ऑडियो आ गया। इसका मतलब क्या है ना कि पीछे से मतलब कहीं से ट्रैक में कुछ समस्या है। पीसीबी को एक बार पलट के हम देख लेंगे पावर निकाल के, क्योंकि हो सकता है ना ऐसा हो कि इसमें आईसी का हो सकता है पॉइंट ढीला हो गया हो, कभी कभी होता है। ठीक है, उसको हम चेक कर लेंगे। और एक समस्या हमारे सामने है इसमें, जो ये 110 का कैपेसिटर है वो लीकेज है, उसको चेंज कर देंगे हम। ठीक है, तो पीसीबी पलटते हैं और देखते हैं क्या दिखता है हमको। ठीक है, तो दोस्तों ये रही अपनी इस टीवी की पीसीबी। और इसमें जो हमको प्रॉब्लम मिल चुकी है, देखिए यहाँ पर ये जो इसका साउंड आईसी है, इसका बीच में जो सेंटर पॉइंट है ये काफ़ी ढीला है, ये आप सब देख सकते हैं। ठीक है, तो इसको हम सोल्डिंग कर देंगे और उसके बाद इसको हिला डुला के चेक कर लेते हैं। ठीक है, पूरी आईसी की पिन को सोल्ड कर दें। ठीक है, आप सारी आईसी की पिन को सोल्ड कर देंगे हम एक तरफ से। ओके, तो इतना करने के बाद हम एक बार फिर से इसको चेक कर लेंगे क्या और कुछ दिक्कत है कि नहीं इसमें। ठीक है, और 110 का कैपेसिटर चेंज कर देंगे, थोड़ा सा लाइनिंग वगैरह होगा तो सही हो जाएगा। तो दोबारा से हम इसकी चेकिंग कर लेते हैं एक बार। तो अभी ये ऑन होने में समस्या कर रहा है। ठीक है, ये जो ऑन होने में समस्या आ रही है, ये कैपेसिटर यहाँ पर लीकेज है, इसकी वजह से आ रही है। तो ये जो 110 का कैपेसिटर है इसको हम चेंज करेंगे पहले। सो यहाँ पर देखिए, हमने ये अपना कैपेसिटर एक चेंज कर लिया है। और अब चेक करते हैं। तो ये रहा पुराना वाला जो लीकेज था। ठीक है, इसको ऑन करते हैं, क्योंकि उस समय ऑन भी नहीं हुआ था ये। तो ऑन करने पर ये लाइट बंद हो जाएगी, इसकी लाइट ऑफ हो गई है। ठीक है, मतलब एक आवाज़ आने लगी थी ना, तो इससे मालूम हो गया कि वो ऑन नहीं होगी। ठीक है, तो पिक्चर आ जाए। देखिए, आवाज़ भी आ चुका है। पिक्चर नहीं है पर आवाज़ ही आ गई है। ठीक है, पिक्चर आ गया। ठीक है, देखो, उल झलूल बात मत करो, मुझे समझाओ कि प्यार क्या है। आवाज़ थोड़ा सा और बढ़ा के चेक कर लेते हैं। और ठीक है, पीसीबी को हिला के भी देख लेते हैं। खूबसूरत परिंदों की जोड़ी देखो, सही है। तो अब इसको हम पैक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। कैसे इस रात में दुनिया